हे गाइस, मेरा पे नवीन आप देखें नवीन टेक्निकल जोन। तो गाइस आज हम बात करेंगे वन प्लस नॉर्ड 2 5G के बारे में। एंड गाइस आज का हमारा टॉपिक है साउंड प्रॉब्लम फिक्स, स्पीकर नॉट वर्किंग प्रॉब्लम के बारे में। तो गाइस अगर आपके फ़ोन में आपको साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम है, जैसे कि आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड्स शो नहीं करता, साउंड्स प्राप्त नहीं होता, तो आप कैसे साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे। तो गाइस वीडियो को लास्ट तक देखिए एंड समझिए। एंड अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो आप सेटिंग्स में जाइएगा एंड साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। एंड यहाँ पे आप साउंड मोड पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन दिए जाते हैं, रिंगिंग, वाइब्रेट एंड साइलेंट मोड। तो अभी हमारे फ़ोन में देखिए रिंगिंग चल रहा है। तो यहाँ पे आप क्या करिएगा, अगर आपके फ़ोन में साइलेंट मोड वाला ऑप्शन सिलेक्ट होगा तो आप इसे रिंगिंग कर दीजिएगा। अगर आप अपने फ़ोन में साइलेंट मोड रख दे यहाँ से, तो आपके फ़ोन में आपको किसी भी चीज़ का साउंड्स प्राप्त नहीं होगा, साउंड सुनाई नहीं देगा। तो यहाँ पे आप रिंगिंग कर दीजिएगा। तो आपके फ़ोन में आपको जब भी कोई भी मैसेज करेगा तो उसका आपको साउंड्स प्राप्त करेगा। एंड यहाँ से आप मीडिया वॉल्यूम, रिंगटोन्स वॉल्यूम, नोटिफिकेशन वॉल्यूम एंड अलार्म वॉल्यूम को यहाँ से इंक्रीज़ कर दीजिएगा, बढ़ा दीजिएगा। एंड यहाँ से आप चेक कर दीजिएगा कि आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट है या नहीं। अगर आपके फ़ोन में रिंगटोन सेट नहीं होगी तो आप रिंगटोन को सेट कर दीजिएगा। वाइब्रेट ऑन रिंग की बात करें तो आप इसे ऑन कर दीजिएगा। तो गाइस जैसे ही आप इसे ऑन करेंगे तो आपको जब भी कोई भी कॉल्स वगैरह प्राप्त होता है तो रिंगटोन्स के साथ आपका फ़ोन वाइब्रेट करता है, तो आप इसे ऑन करके यूज़ कर सकते। तो इस टाइप से आप सेटिंग्स कर दीजिएगा तो आपके फ़ोन में साउंड से रिलेटेड प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगी, फिक्स हो जाएंगी। तो गाइस ये बता चुका हमारा टॉपिक। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद होगी। आज के लिए बस इतना ही। थैंक यू।